Okay, sir. So we were only supposed to go with last two points, theek hai? Starting with the second last point of hydration of ethene, it says it yields highly प्योर एथेनॉल. तो बेटा ये चीज हम पहले भी क्लियर कर चुके हैं, दोबारा पढ़ लेते हैं बेशक. लेट मी गो अ लिटिल बिट बैक. वी सेड दैट इट गिव्स प्योर अल्कोहल. इन फैक्ट दिस लाइन वाज नॉट गिवन ओवर हियर, दिस वाज लाइन वाज गिवन इन दिस प्रोसेस. टेक अ लुक, दिस हाइड्रेशन हेडिंग हैज द सेकंड लास्ट लाइन. दिस रिएक्शन प्रोड्यूसेस एथेनॉल ऑफ हाई प्योरिटी नीडेड इन द इंडस्ट्रियल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. फॉर क्लियरर अंडरस्टैंडिंग वी यूजुअली से that the ethanol is about 98 to 99% pure, which is a very high purity according to industrial standards. ठीक है, यू मे कोट द वैल्यू इफ यू वॉन्ट टू, दैट्स फाइन. द प्रीवियस बुक वर्जन, दिस बुक वर्जन एंड द अदर बुक वर्जन यूज टू स्टेट इट इन टर्म्स ऑफ 98 टू 99% प्योर. सो डेफिनेटली दिस इज एन एडवांटेज. So you may write A over here in this term. The So next one, 99.9. nay, 98 to 99%, not 99.9. Let me write it over here so that you don't have an understanding issue. Sometimes we have an issue with voice. So what we are saying over here is that it's 98 to 99% pure. All right, now this might ease it up. I hope we are clear about this one. Moving on to the next cell, ethanol in the case of fermentation must be purified, and it is purified by subsequent distillations. Though fermented product can be used as it is for some purposes, but hum ise drinking purposes ke liye definitely use isse tarah se nahi karte, theek hai. उसके अलावा भी काफी सारे यूजर्स ऐसे हैं जिसमें हम इसे इस तरतीब से यूज नहीं करते, ठीक. इसे इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं. दिस डेफिनेटली रिक्वायर्स अ लिटिल बिट ऑफ एक्सप्लेनेशन. नाउ ऑन द प्रीवियस पेज वी सेड दैट एथनॉल इज टॉक्सिक टू यीस्ट एंड इट स्टार्ट्स किलिंग यीस्ट एंड हेंस इट कम्स टू अ पॉइंट वेयर द रिएक्शन स्टॉप्स इटसेल्फ. We call it self-limiting, and the self-limitation is around 14%. When the 14% of the fruit juice or the glucose is converted into ethanol, it's good enough to kill all the yeast present in the system, and hence the reaction stops. So it's about 14%. In some cases, it's less than 14, but the maximum best average we can get is around 14 to 18%. Some books quote 14, some books quote 18%, and that's about. Your book quotes 14%, so we're going to stick with this figure, right? So that's about it. So which means that at the end of the reaction, there would be about 14% ethanol in the system. As carbon dioxide is a gas, it would bubble out of the system, and the rest would be glucose syrup, glucose and water. So that's a mixture. It's a mixture of the fruit juice or the glucose, whatever that is, plus water, plus ethanol. Now, in chapter number two, we studied that if we go with a fractional distillation, we can separate ethanol and water easily, as the boiling point of ethanol is 79 degrees centigrade and the boiling point of water is 100 degrees centigrade. So as soon as we start distillating it, as ethanol has a lower boiling point, it distills out first, and water having a higher boiling point will distill out after. So I think that is understandable that it would require distillation. But here, the word distillation is not mentioned. In fact, it's mentioned as by the phrase of subsequent distillation, which means we do not distill it in just one go. We distill it in parts. We distill it first, then we get a higher purity than 14%. Then we distill it again, then we distill it again, until we get a purity of 98 to 99%. It might require four distillations or five or maybe more. You are not going to quote the number of distillation because that changes from process to process. In case of fermentation of grapes, the number of distillations are different from the case of sugarcane or from the case of grains or from the case of other fruit juices. So it depends upon your reactant really. It does not depend upon the product. It depends upon the product in terms of
how much percentage of ethanol is produced and how easily can it be separated. That's how it depends upon the product. Now, I hope this point is clear, but if you have a question, please ask. लेकिन जरूरी तो नहीं होगा कि उसको प्योर करें, ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं वो कम प्योरिटी वाली भी. ऐसे भी इस्तेमाल किया जा सकता है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऐसे बहुत थोड़े पर्पसेस में इस्तेमाल किया जा सकता है. देखिए, जो हमारे पास एथनॉल का केमिकल पर्पस है ना, मतलब केमिकली हम एथनॉल को एज अ सॉल्वेंट डिस्कस कर चुके हुए हैं, ठीक है, केमिकली हम एथनॉल को एज अ रॉ मटेरियल डिस्कस कर चुके हुए हैं कुछ और प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, तो उस केस में एथनॉल का प्योर होना जरूरी होगा. अगर हमने इसे एज इट एज अ मिक्सचर यूज करना है जिसमें फ्रूट जूस और एथनॉल मिक्स्ड हो, जिसके लिए कुछ जो ना कंट्रीज कुछ कल्चर्स जहां पर ड्रिंकिंग अलाउड होती है, वहां पर इस तरह का काम किया जा सकता है कि थोड़ा सा जूस और थोड़ी सी शराब मिल जाए तो वो ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए स्ट्रेट फॉरवर्ड इस्तेमाल हो जाए. तो ये जो सम पर्पसेस यहाँ पे कोट किए हुए ना, ये एक्चुअली केमिकल पर्पसेस नहीं है. केमिकल पर्पसेस में अगर हमें शराब चाहिए सॉल्वेंट के तौर पे और हमने उसे आफ्टर शेव बनानी है, तो उसमें आपका फ्रूट जूस नहीं मिक्स हो सकता, ठीक है ना. शेव करने के बाद आप अल्कोहल अपनी स्किन पर अप्लाई करें तो वो तो बैक्टीरिया को किल करती है, बट एट द सेम टाइम कोई शुगरी जूस होगा और वो आप अपने चेहरे पर अप्लाई कर लेंगे तो आपका चेहरा स्टिकी हो जाएगा, एक बहुत बुरी फीलिंग आएगी, ठीक है ना. सो बहुत सारे पर्पसेस ऐसे हैं जिसमें हम इसे केमिकल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और उसमें हम इसे स्ट्रेट फॉरवर्ड यूज नहीं कर सकते हैं. हाँ, कोई ऐसा ड्रिंकिंग वगैरह टाइप पर्पस है जिसमें फ्रूट जूस साथ मिक्स हो जाए और उससे कोई प्रॉब्लम ना हो, वो कुछ पर्पसेस हैं और वो बहुत थोड़े पर्पसेस हैं, बड़े लिमिटेड हैं. ठीक, आई होप दैट्स क्लियर. सो आई होप इट्स ऑल्सो क्लियर. The left side cell ethanol yields highly pure. It yields highly pure ethanol. It's an advantage. And the one on the right, ethanol must be purified by subsequent distillation. It's a disadvantage. It's a disadvantage because it requires further steps for ethanol to be actually used as a product. Now let's move on to the last point. Hydration of ethene is a sophisticated but is a complex method. It requires understanding, it requires a proper resource, it requires an equipment that is capable of carrying out the whole process. So it's actually, it requires some skill, it requires some capital, and it requires some sophistication in the process. So that's a disadvantage. Ethanol by fermentation is such a simple and straightforward method that man was, when not educated, was even then able to form ethanol. Bade bade vessels liye, fruit juice dala, thoda sa yeast dala, chhod diya. 59 days, 60 days, 40 days, 30 days, 28 days, jitne days baad bhi wo alcohol banna hai, depending upon the reactant, ki kisse aap alcohol bana rahe hain, theek hai. Aaye wapas, उसे खोला, उसे सूंघा, अगर शराब की स्मेल आ रही है तो उसे थोड़ा सा चखा और इस्तेमाल कर लिया शराब. दैट्स अबाउट. पर वो कोई कैटलिस्ट भी डाल सकते हैं क्या इसमें? नहीं, कोई कैटलिस्ट नहीं है बेटा. इटसेल्फ यीस्ट इज द कैटलिस्ट और यीस्ट ही इस पर्पस के लिए यूज होता है. मतलब एक लिविंग फंजाई के अलावा हम कोई और चीज इसके लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे. देखें बेटा, अगर किसी केमिकल बेस्ड कैटलिस्ट से ये रिएक्शन पॉसिबल होता, ठीक है, तो ये दो टाइप्स के अलावा कोई थर्ड टाइप भी यहाँ पर मेंशन होती. और शराब एक इंतहाई ज्यादा यूज होने वाला केमिकल है, क्योंकि नॉट जस्ट फॉर, जब मैं सॉल्वेंट पर्पस कहता हूँ ना, तो ये बच्चों को ना कुछ बात समझ नहीं आती है. तो सॉल्वेंट पर्पस में बताता चलूं, दुनिया के सारे पेंट्स सॉल्वेंट में बनते हैं, डाइज सॉल्वेंट में बनती हैं, शेव्स और बहुत सारे आपके जो टॉयलेटरीज होते हैं, टॉयलेट बेस्ड केमिकल्स, बहुत सारे आपके फार्मास्यूटिकल्स, आपकी बहुत ढेर सारी मेडिसिन ऐसी होती है जिसमें अल्कोहल होता है, हमारे बहुत सारे ड्रिंक्स ऐसे होते हैं जिसमें अल्कोहल सिर्फ 1 या 2% इसलिए डाला जाता है कि उसकी जो ना कहते हैं वो शेप बन जाए जो आप बना रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, अप टू 4% अल्कोहल इज प्रेजेंट इन दिस कोक. And if you take alcohol out of it, the coke will have then two layers, the transparent on the top and the black layer at the bottom. ठीक है,
तो बहुत सारी चीजों में ऐसा होता है कि अल्कोहल हो और उसके बगैर आपकी वर्किंग ना हो. आपका कोई भी कफ सिरप ऐसा नहीं है जो अल्कोहल के बगैर बन सकता हो, सारे कफ सिरप अल्कोहल के साथ बनते हैं. ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास ना अल्कोहल एज ए सॉल्वेंट एक बहुत बड़ी नीड है. ठीक, आई होप दैट क्लेरिफाइज द आंसर. सो दैट्स हाउ वी यूज इट, एंड the simple straightforward method is then going to be an advantage. I hope that's clear. Any questions from this part before we move on to the next one? No, sir. All right, no, understandable. Sir. The next process would be then the chemical reactions of alcohol. This is number one, alcohol is used as fuel. Previously, alcohol was not used as fuel, but starting from this century, we have reckoned that alcohol can also be used as a fuel. The good part about this fuel is that the fuel itself in its formula contains oxygen. Oxygen is a gas that is a must for burning. That is an obligation. So, take a look at the reaction. The products of the reaction are pretty much the similar to what we have took in combustion for alkanes, alkenes, or alkynes, meant all the hydrocarbons reacted in the same way. When there was enough oxygen, they burnt, they went out with the combustion reaction in such a way that they produced carbon dioxide and water. So alcohol does the same. This common reaction comes as a question in past papers in terms of completion. वो आपको बता देते हैं कि आपके पास ऑक्सीजन जो है वो एक्सेस में है और वो आपको इस रिएक्शन को कंप्लीट करने को कहते हैं और बैलेंस करने को कहते हैं. दिस रिएक्शन इज अ लिटिल बिट ट्रिकी टू बैलेंस एज देयर इज ऑक्सीजन प्रेजेंट ऑन बोथ रिएक्टेंट्स, सो इट्स समवट ट्रिकी. ठीक है, तो जब आप इसे खुद से ट्राई करेंगे तो फिर होगा. सो लेट मी गिव यू अ स्मॉल होमवर्क. ठीक है, प्लीज नोट इट डाउन. यू आर गोइंग टू राइट and balance two reactions. The first reaction would be, let's go a little bit back so that I can refer to actual. The first reaction would be of propanol with oxygen. This is the formula of propanol right in front of you, which means C3H7OH gives us plus O2 gives us CO2 plus H2O. आप इसे balance करेंगे. Basically reactants और products तो आपको सारे पता है, बैलेंस करना आपका काम है. देन ब्यूटेनॉल विद ऑक्सीजन एंड देन पेंटेनॉल विद ऑक्सीजन. यू आर ओनली सपोज टू बैलेंस थ्री केमिकल रिएक्शंस. दैट्स अबाउट इट. दैट्स योर होमवर्क. द फॉर्मूलाज आर रिटन ओवर हियर. यू विल ऐड ऑक्सीजन एज अ रिएक्टेंट एंड यू विल राइट कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर एज अ प्रोडक्ट. सो आपको पूरे पूरे रिएक्शंस पता है, आपने सिर्फ और सिर्फ उसे बैलेंस करना है. कर लेंगे? Yes, sir. ठीक है. Yes, sir. Easy. What I'm going to do is that when we are going to come over here tomorrow, I'm going to ask random people to tell me the numbers of balancing. So, आप just मेरे साथ numbers share करेंगे, and we'll see who has the right equations and who hasn't. If there is an issue in solving it, if there is a trick about it, we'll discuss that tomorrow, not today. After you're done with the work. ठीक. So let's move on to the same page. Now it's a bit discussable because on small scale, ethanol can be used as methylated spirit, the same spirit that we use as a first aid material that we use to kill germs on our open wounds and usually is included in the first aid kit for accidents. ठीक है, आपका एक्सीडेंट होता है, आप इमरजेंसी सेंटर्स में जाते हैं हॉस्पिटल्स के, तो यूजली वो आपके वूंड्स को क्लीन अप करते हैं. तो क्लीन अप करने के लिए जो पहला चीज को इस्तेमाल करते हैं वो एक कॉटन बड होती है जो डिप्ड होती है. हमें ऐसा लगता है वो डिप्ड है वाटर में, लेकिन वो वाटर में डिप्ड नहीं होती, वो एक्चुअली मिथाइलेटेड स्पिरिट में डिप्ड होती है. स्पिरिट एक्चुअली अल्कोहल होता है जो स्पेसिफिक सोर्सेज से बनाया जाता है, और मिथाइलेटेड हम उसे तब कहते हैं जब एथनॉल के अंदर हम मेथनॉल मिक्स करते हैं. ये नीचे उन्होंने पैराग्राफ में भी लिखा हुआ है सिंपल, दैट एथनॉल इज मिक्स्ड विद मेथनॉल एंड अदर कंपाउंड्स. नाउ मेथनॉल इज एक्चुअली टॉक्सिक टू ह्यूमंस. मेथनॉल बहुत थोड़ी अमाउंट्स में भी
easily jo na wo insano ko maar sakte. It's good enough to kill humans in very small amounts even. और उससे भी कम अमाउंट्स में जब ये इतनी काफी नहीं होती कि ये इंसानों को मार सके तो भी इतना जरूर काफी होती है कि इंसान को अंधा कर दे, ठीक है ना, परमानेंटली ब्लाइंड. सो एथनॉल के साथ मेथनॉल मिक्स करने का पर्पस ये था कि जो स्पिरिट हमने यूज करना है बैक्टीरिया के लिए या फर्स्ट एड किट्स के लिए, ठीक है, वो इंसान पीना ना शुरू कर दे. मतलब आप हॉस्पिटल में बैठे कि किसी का एक्सीडेंट होगा और वो आएगा और आप उसका वूंड क्लीन करेंगे और वहां पर जो एथनॉल पड़ी है वूंड क्लीन करने के लिए, आप थोड़ी थोड़ी करके वो पीना शुरू कर देते हैं क्योंकि वो आपको अच्छी लग रही है. तो इट वुड एक्चुअली कंज्यूम एथनॉल फॉर अ रॉन्ग पर्पस. और बजाय के जो बंदा वूंड अपना क्लीन कराने आ रहा है आप उसके सामने नशे में बैठे हो तो ये और कहानी बन जाती है. इट साउंड्स फनी बट एक्चुअली दैट्स ट्रू. ये काम किया ही तब गया है जब ये वाला प्रोसीजर देखा, यानी इंसानों ने ये एक्चुअली में किया तो फिर इंसान को अकल आई कि हमने इसका कोई हल निकाल लिया. सो मेथनॉल को एथनॉल के साथ मिक्स करना शुरू किया गया ताकि इसे एक्चुअल कंजम्पशन के लिए यूज ना किया जा सके बल्कि इसे हम उसी पर्पस के लिए यूज कर सके जिस पर्पस के लिए हम कहते हैं, ठीक है. और हम किस पर्पस के लिए कहते हैं? हम इस पर्पस के लिए कहते हैं कि हम इसे बैक्टीरिया या जर्म्स को किल करने के लिए इस्तेमाल करें, राइट. मेथनॉल या दूसरे कंपाउंड्स के साथ हम इसे मिक्स करते हैं. इसके अलावा ये स्पिरिट लैम्प्स में यूज होता है. स्पिरिट लैम्प्स आपने कॉमनली लैब में देखे हुए, आपको पता है कि हम बंसन बर्नर्स या स्पिरिट लैम्प्स दो तरह की चीजें यूज करते हैं डायरेक्ट फायर के लिए लैब्स में. ये स्टोव्स में भी इस्तेमाल होता रहा है पुराने जमानों में. अब उसके स्टोव्स नहीं आते, अब नहीं यूज किए जाते, इसलिए अब आपको कोई ऐसा स्टोव नहीं मिलेगा जो स्पिरिट पर वर्क करता. प्लस स्पिरिट पर वर्क करने वाले स्टोव्स कुछ ज्यादा खतरनाक थे. पुराने जमाने में तो इस्तेमाल किया जाता था जब हमारे पास इतनी सोर्सेज नहीं थी. अब चूंकि हमारे पास नेचुरल गैस वगैरह है तो हम ये स्टोव्स यूज नहीं करते. स्पिरिट बहुत स्पीड से फायर कैच करता है, इतना कि थोड़ी सी अमाउंट में अगर गलती से आग लग जाए तो ये धमाकेदार हो सकता है. लिहाजा इसके स्टोव्स आहिस्ता आहिस्ता सेफ्टी पर्पसेस के लिए बंद कर दिए गए क्योंकि इनके स्टोव्स की वजह से बहुत सारे घरों में आग भी लगी और उनसे खवातीन बच्चे या मर्द वो जले भी. इस वजह से इसके स्टोव्स जो है फिर यूज करना छोड़ दिए गए. एथेनॉल एक बहुत यूजफुल फ्यूल है और कुछ कंट्रीज में ये डेवलप हो रहा है एज अ फ्यूल फॉर कार्स क्योंकि एथेनॉल पेट्रोल के साथ कम्प्लीटली मिसेबल है. अल्कोहल्स और पेट्रोल आपस में सॉल्युबल होते हैं. इसे हम 11th चैप्टर के स्टार्ट में इस पॉइंट को डिस्कस करेंगे. तो बहुत सारे कंट्रीज ऐसे हैं जिसमें एथेनॉल और पेट्रोल को मिक्स करके इस्तेमाल किया जा रहा है. पेट्रोल वाटर के अंदर सॉल्युबल नहीं होता, वाटर बर्निंग के अंदर इस्तेमाल नहीं हो सकता. एक्चुअली वाटर जो होता है वो एक्सटिंग्विशर के तौर पे यूज होता है, आग बुझाने के लिए इस्तेमाल होता है. सो वाटर कांट वर्क ओवर हियर. अल्कोहल ऑन द अदर हैंड गिव्स द सेम कम्बस्शन रिएक्शन एंड अल्कोहल इज ऑल्सो सॉल्युबल इन पेट्रोल और इन डीजल और इन योर कार फ्यूल्स, जिस भी तरह का कार फ्यूल की बात हो रही हो, ठीक है. तो ये मिक्स किया जाने लगा. ब्राजील जहां का क्लाइमेट शुगरकेन को ग्रो करने के लिए बहुत अच्छा है, सूटेबल है, वहां पे एथेनॉल फ्यूल 1973 में ही यूज होना शुरू हो गया. ये लार्जेस्ट एथेनॉल फ्यूल प्रोग्राम्स में से है वर्ल्ड में क्योंकि ब्राजील बहुत ज्यादा शुगरकेन ग्रो करता है. वंस अगेन लाइक पाकिस्तान बहुत ज्यादा शुगरकेन ग्रो कर सकता है, ठीक है. पाकिस्तान का क्लाइमेट बहुत सूटेबल है उसके लिए, लैंड भी बहुत सूटेबल है उसके लिए, उसी तरह ब्राजील के लिए भी बहुत है, ठीक है. तो एथेनॉल जो है उसे क्रॉप रेजिड्यूज लेकर उसे फर्मेंट किया जाता था, ठीक है, और उससे जो रेजिड्यूज बच जाते थे. क्रॉप रेजिड्यू क्या होता है? क्रॉप का वो पार्ट जो आप यूज नहीं करते. लेट मी एक्सप्लेन. फॉर एग्जांपल आपने गंदम लगाई है. गंदम जो है वो अब आटे और रोटी के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन गंदम जो है वो एक्चुअली सीड है. बाकी क्रॉप लीव्स, स्टेम, स्टॉक, रूट्स, ये सारा कुछ बच जाता है. हम इस क्रॉप पर क्या करें, ठीक है. तो एक बहुत अच्छा तरीका यह सोचा गया कि क्रॉप का जितना पोर्शन भी फर्मेंटेबल है उसे फर्मेंट किया जाए, ठीक है, उससे एथेनॉल में कन्वर्ट कर लिया जाए और बाकी जितना रेजिड्यू बचे उसे बायोफ्यूल के तौर पे यूज कर लिया जाए. या हम क्या करते हैं, उसके स्टॉक को, स्टेम को या रूट्स को थोड़ी देर जो ना सनलाइट में रखते हैं कुछ दिन, वो ड्राई अप हो जाते हैं, उनसे वाटर निकल जाता है, उसके बाद उसे बर्निंग के लिए यूज करते हैं तो वो बायोफ्यूल बन गया, ठीक है. जिस तरह हमारे यहाँ गाँव वगैरह में भी बहुत सारे प्लांट पार्ट्स ऐसे होते हैं, क्रॉप रेजिड्यूज ऐसे होते हैं जो बर्निंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो एक बहुत अच्छा बायोफ्यूल है एनिमल बेस्ड बायोफ्यूल के तौर पे. यानी जो गाय का गोबर है वो भी बायोफ्यूल के तौर पे यूज होता है. तो बाहर के ममालिक में भी बायोफ्यूल के तौर पे, यानी आपने एक क्रॉप लगाया, लेट्स सपोज शुगर कैन लगाया,
तो आपने शुगर केन का बेसिक हिस्सा जो है वो शुगर के लिए क्रशर के इस्तेमाल कर लिया और बाकी को आप ड्राई अप करें और उसमें से जितना पोर्शन फर्मेंट हो सकता है उसे फर्मेंट कर लें और उससे हमारे पास एथेनॉल प्रोड्यूस हो जाएगी, बाकी जो ड्राइड अप पोर्शन रेजिड्यू बचेगा उसे बर्न कर लें और वो बायोफ्यूल बन जाएगा। तो ये हर लिहाज से कोई ना कोई प्लांट का पार्ट जो है वो फ्यूल के तौर पर एक्ट कर रहा है, तो ये बहुत बेहतर है। एथेनॉल या दूसरे बायोफ्यूल्स जो है वो मोटर व्हीकल्स में ऑयल डिपॉजिट के फ्यूल्स यानी कि पेट्रोल के निस्बत एक ऑल्टरनेटिव के तौर पर इस्तेमाल किए जाने लगे। एथेनॉल जब फर्मेंटेशन ऑफ शुगर में आ रहा है शुगर केन से, वो ऑल्टरनेटिव फ्यूल गैसोलीन या पेट्रोल के हिसाब से इस्तेमाल किया जाने लगा या गैसोलीन के साथ मिक्स करके। जब हम इसे गैसोलीन के साथ मिक्स करते हैं तो हम उसे गैसोहोल बोलते हैं, अल्कोहल और गैसोलीन का मिक्सचर गैसोहोल, ठीक है। सो उसे भी यूज किया जा सकता है, ये एक रिन्यूएबल रिसोर्स है, इसके पास पोटेंशियल है कि ये पेट्रोलियम के इम्पोर्ट्स को रिड्यूस कर सके, लिहाजा कंट्रीज ने इसे यूज करना शुरू कर दिया। गैसोहोल इस वक्त पूरी दुनिया में जो है, सॉरी पूरे यूएसए में जो है वो 10% उनकी सेल्स का बायस है। गैसोहोल या ऑक्सीजनेटेड फ्यूल्स ऐसे फ्यूल्स जिसके अंदर ऑक्सीजन उनके फॉर्मूलाज में शामिल हो, इनके अंदर एडवांटेज होता है कि कार्बन मोनोऑक्साइड के एमिशन को रिड्यूस कर सकें। चूंकि इनके अपने फॉर्मूला में ऑक्सीजन शामिल होती है तो ऑक्सीजन की कमी होना, ठीक है, और उसकी वजह से कार्बन मोनोऑक्साइड या टॉक्सिक गैस का प्रोड्यूस होना वो भी कम हो जाता है। हम ये सोचते हैं कि बायोफ्यूल्स जो होते हैं वो एनवायरमेंटल डैमेज को रिड्यूस कर सकते हैं और प्रॉपरली कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन लेकिन इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इन्होंने एक छोटी सी लाइन में लिखा है क्योंकि दुनिया इसके ऊपर बहस नहीं करती और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये कि ओवरयूज जो है बायोफ्यूल्स का बहुत हार्मफुल हो सकता है क्योंकि ये ज्यादा डिफॉरेस्टेशन होगी क्योंकि आप बायोफ्यूल की क्रॉप्स को ज्यादा लगाएंगे। सिर्फ यही बात नहीं, लेट मी एक्सप्लेन, बायोफ्यूल जिन चीजों से बन रहा है वो किसी का पेट भर सकती है, वो खाने का बायस है। अगर आप ग्रेन से बायोफ्यूल बना रहे हैं तो उसी ग्रेन से रोटी भी बननी है और उसी से गाड़ी का पेट्रोल भी बनना है। गाड़ी का पेट्रोल एक्चुअली एक लग्जरी है, ठीक, हम नहीं भूल सकते कि एक लग्जरी है, जबकि दूसरी तरफ जो रोटी है वो एक बेसिक नीड है। जब दुनिया में इतनी ज्यादा हंगर हो तो किसी की रोटी को अपनी गाड़ी के फ्यूल के तौर पर इस्तेमाल करना, ठीक है, ये कोई बहुत एथिकल बात नहीं है। ये डिस्कशन अमीर मुल्क तो इस ऊपर बिल्कुल नहीं करते क्योंकि उन्होंने पैसा बनाना होता है, लेकिन बट इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट व्हाट वुड यू टेक एज एन ऑप्शन, ईदर अ फ्यूल फॉर योर कार और ब्रेड टू ईट, ठीक। तो ये इन्होंने बेशक सिर्फ लास्ट लाइन में लिखा हुआ है लेकिन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सो एथिकली स्पीकिंग आई एम अगेंस्ट दिस फ्यूल बट इट्स योर्स टू डिसाइड कि आप किस तरह से फ्यूल के बारे में बात करते हैं। और ऑफ कोर्स इसकी प्राइस जो है वो पेट्रोल से हाफ होगी, इसलिए बहुत लुक्रेटिव ऑप्शन लगती है, ठीक। फर्स्ट केमिकल रिएक्शन था कंबशन, नेक्स्ट पर आते हैं, नेक्स्ट हमारे पास है ऑक्सीडेशन। नाउ इन दिस सिंगल हेडिंग ऑफ ऑक्सीडेशन देयर आर टू टाइप्स ऑफ ऑक्सीडेशन दैट आर सेपरेटली डिफाइंड, तो आप इसे अच्छी तरह से समझेंगे। ऑक्सीडेशन बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये पास्ट पेपर्स में रिपीटेडली आया हुआ है और रीसेंट पास्ट पेपर्स आई मीन फ्रॉम 2016 to 2019 ये बहुत ज्यादा कंसिडर हुआ है। एंड बाय द वे 2020 पेपर्स जो है वो ऑलरेडी डाउनलोड के लिए अवेलेबल हैं, आप ये देख सकते हैं कि अगर आपके एक्चुअल एग्जाम होते तो आपके पास कौन से क्वेश्चन आते, ठीक है, तो आप 2020 के पेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टाइम से। एक और तरीका ये देखने के लिए कि अगर मैं एक्चुअल में पेपर देता तो वो अच्छा होता या अभी वाले मार्क्स अच्छे आए हैं, सही। महाराज वापस आते हैं इस पॉइंट पर, ऑक्सीडेशन मींस अ रिएक्शन विद ऑक्सीजन। नाउ यू माइट आस्क कंबशन भी तो रिएक्शन विद ऑक्सीजन था, आप थोड़ा सा पीछे जाए आप नोटिस करें कि कंबशन की क्वेश्चन में भी एथेनॉल का रिएक्शन सिर्फ ऑक्सीजन से हुआ है, तो हम ऑक्सीडेशन सेपरेटली क्यों कर रहे हैं, कंबशन ऑक्सीडेशन नहीं है। यस कंबशन इज अ टाइप ऑफ ऑक्सीजन इन विच अ थिंग बर्न्स burns to its very end product, but oxidation subsequent ho sakti hai, step wise bhi ho sakti hai, yani hum last or direct carbon dioxide product ki taraf na jaye balki intermediates mein kuch aise products bana le jo hamare liye fayda mand hai. For example, in this oxidation reaction what we are going to do is that we are going to take a weak solution of ethanoic acid, jise hum previously acetic acid bhi kehte rahe, theek hai, we are going to produce that commercially from wine ya alcohol se by biochemical oxidation using a bacteria named as acetobacter. Acetobacter is a bacteria which is found all around the world, commonly in your atmosphere, bahut aasani se milta hai.
एसिटोबैक्टर इज द सेम बैक्टीरिया दैट इज ऑल्सो प्रेजेंट इन मिल्क एंड योगर्ट, ठीक है? तो ये बड़ी इजिली अवेलेबल बैक्टीरिया है. इससे कमर्शली हम क्या करते हैं कि वाइन को कन्वर्ट करते हैं विनेगर में. वाइन इज एथनॉल और एल्कोहल, ठीक है? एसिटोबैक्टर ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, ठीक है? ऑक्सीडेशन का वाइस बनता है एंड इट कन्वर्ट्स इनटू एथनोइक एसिड एंड गिव्स आउट वाटर, ठीक है? तो वाइन जो होती है वो विनेगरी हो जाती है अगर इसे लेफ्ट ओपन रखा जाए थ्रू द एयर फॉर अ फ्यू डेज, ठीक है? इस तरह से इंसान ने ये भी नोटिस किया कि अगर उसका उसका जो ड्रिंकेबल एल्कोहल है वो अगर ओपन रह जाएगा टूवर्ड्स द एयर और कुछ दिनों तक ऐसा होगा तो वो खट्टा हो जाता है. खट्टा इसलिए हो जाता है बिकॉज एसिड्स आर सावर टू टेस्ट. इट इज कन्वर्टेड इनटू एन एसिड ऑटोमेटिकली बाय द एसिटोबैक्टर, द बैक्टीरिया यूजली प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर. सो दिस हैपेंस ऑटोमेटिकली, दिस कैन हैपन नेचुरली all any place at the world, because I told you that acidobacter is present all around the world. It doesn't matter whether you're living in a warm country or a colder country for that purpose, theek hai? Acidobacter would be there and will easily be able to convert your wine into vinegar, theek? But this is the first type of oxidation and it is known as biochemical oxidation. The second type of oxidation is known as chemical oxidation. So the same oxidation can be achieved quickly, very quickly. In a matter of days, it can be done in a matter of minutes or hours by powerful oxidizing agents such as warm acidified potassium manganate 7, an oxidizing agent that we have used quite a number of times before in the same book. We don't write the whole formula for KMnO4 over here, but KMnO4 only gives out oxygen. So we only write oxygen over here and we write it comes from an oxidizing agent, as you can see in the word equation. So we only take oxygen from it. It gives us two separate oxygen atoms, not a molecule, but oxygen atoms. When oxygen is given in this atomic form, it is written in brackets. Because oxygen is not usually present in atomic forms, it's a very reactive gas. It reacts with its own atoms to form oxygen gas molecules, जिसे हम O2 लिखते हैं, ठीक है? तो आप इसे oxygen atoms लिखेंगे. इसे nascent oxygen भी कहा जाता है. Nascent means newborn oxygen. ये जो brackets में लिखा हुआ है, इसके लिए हम word इस्तेमाल करते हैं nascent oxygen, ठीक? So याद कर रखना जरूरी नहीं nascent oxygen, वो सिर्फ आपकी information के लिए है. So this oxygen comes from oxidizing agent. Alcohol reacts with this oxygen to be converted into carboxylic acid, plus it gives out water. Now, this oxidizing agent, potassium manganate 7, has a purple color. When this reaction occurs and the oxygen is taken from potassium manganate 7 solution, acidified solution, and ethanol is converted into ethanoic acid, the potassium manganate color solution turns from purple to colorless. Here, you need to write something. Chemical oxidation is a test for alcohol. ठीक है? Sorry, chemical oxidation. Chemical oxidation is actually a test for alcohol. जिस तरह हमने unsaturation के लिए test किए थे, उस तरह alcohols के लिए भी हम test कर सकते हैं. और वो test कैसे होता है? वो test इस chemical oxidation से होता है. आप alcohol को warm acidified potassium manganate solution के साथ try करेंगे. अगर वो कैलरलेस हो जाएगा तो प्रोबेबली आपके पास जो लिक्विड है वो अल्कोहल है. अब स्टूडेंट्स अक्सर ये क्वेश्चन करते हैं कि हमारे पास ये चीज जो है वो मतलब हमने KMnO4 का यही वाला टेस्ट, इससे फेमिलियर टेस्ट हमने अनसेचुरेशन के लिए भी यूज किया था, तो इसमें और उसमें फिर फर्क कैसे पता चलेगा? वेरी गुड क्वेश्चन. नंबर वन ये कि अल्कोहल और स्टार्टिंग फ्यू अल्कीन्स जो है वो उनका स्टेट ऑफ मैटर डिफरेंट है. अल्कोहल से हमने स्टडी किया कि लिक्विड्स होते हैं और स्टार्टिंग फ्यू एल्कीन्स के लिए हमने स्टडी किया था कि वो गैसेस होती हैं, एथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, ये गैसेस हैं, ठीक? लेकिन अगर आप कोई हायर एल्कीन ट्राई कर रहे हैं, बिकॉज अगर आप ऑक्टीन नोनीन पे चले जाएंगे तो वो लिक्विड्स हैं, तो ये भी लिक्विड है, फिर फर्क कैसे पता चलेगा? ऑफकोर्स KMnO4 हमारा वाहिद टेस्ट नहीं है अनसेचुरेशन का. आप इसके लिए ब्रोमीन वाटर भी यूज कर सकते हैं. ब्रोमीन वाटर अल्कोहल के साथ टेस्ट नहीं करती. ब्रोमीन वाटर अल्कीन के साथ टेस्ट होगी तो डीकलराइज हो जाती है, तो ऑफ कोर्स आप यहां पर डिफरेंशिएट कर सकते हैं. हाउएवर ये जो क्वेश्चन मैं अभी आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, ये IGCSE की हिस्ट्री में कभी नहीं आया.
ये हम बता तो देते हैं हमने स्टूडेंट्स को सेफ साइड के लिए, लेकिन आज तक ये क्वेश्चन IGCSE की हिस्ट्री में नहीं आया. आई होप दैट इज क्लियर फॉर यू. ठीक, आगे चलते हैं. आज के लिए इस अपने काम को खत्म करते हैं. ठीक है सर, वो स्पिरिट जो हमने पढ़े थे स्टोव्स, जैसे वो इंडस्ट्रियल में नहीं इस्तेमाल कर सकते हम स्पिरिट्स? हाँ जी, मिथाइलेटेड स्पिरिट इंडस्ट्री में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इंडस्ट्री में मिथाइलेटेड स्पिरिट का ना कोई बहुत बड़ा पर्पस नहीं होता, यानी कमर्शियल स्केल के लिए ये पर्पसेस एग्जिस्ट नहीं करते. ठीक, yes, are we clear? Any other questions before I wind up the class because we are done for the day? So, वो आप कह रहे थे कि past papers आ गए हैं 2020 के. तो sir, उसकी कोई website है? हाँ, CIE बेटा. और किससे जाके करेंगे? CIE बेहतरीन website. Cambridge की original website से download करें. ठीक. Anything else? All right, class. Then if we have no questions, we are done for the day. So I'm going to wind up the call. Take care, students. Allah Hafiz.